हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वलीद ऑटो यूट्यूब चैनल के आपको खुशामदीद। हाँ जी, ये देख लें, ये मजनून है भाई, दिखाओ। ये बिल्कुल खस्ता हालत 2006 मॉडल, बिल्कुल बुरी तरह जाम है। ये दिखाओ, आगे करो जी। ये देखो सिलेंडर की कंडीशन, पिस्टन की, ये देख लो जी अंदर से। ये इधर से दिखाओ, ये देखो कितना पानी निकला है इंजन से। ठीक है जी, ये आगे दिखाओ भाई, बिल्कुल नज़दीक करो। ये देखो सारे इंजन की हालत मुकम्मल। ठीक है जी, बहुत बुरी हालात है इसकी, बिल्कुल ख़त्म हुआ मोटरसाइकिल है। काफ़ी तकरीबन 5 साल खड़ा रहा है। तो इंशाल्लाह आप इसका काम स्टार्ट कर दीजिए। जब ये फारिग हो जाएगा, ओके हो जाएगा, फिर आपको इसका मुकम्मल रिव्यू देंगे।